नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदिक जड़ी बूटी चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज फिर मैं आप सभी के लिए एक दिव्य औषधि लेकर आया हूँ। यह दिव्य औषधि कंटकारी के नाम से जानी जाती है। यह दो तरह की कंटकारी होती है, एक बैंगनी फूल वाली और एक सफ़ेद फूल वाली। यह सफ़ेद फूल वाली कंटकारी एक बहुत ही दिव्य औषधि है जो इस दुनिया से विलुप्त होती जा रही है। यह सफ़ेद कंटकारी बहुत ही बीमारियों में काम आती है। यह सफ़ेद कंटकारी बांझ स्त्री को भी पुत्र प्राप्त करने की औषधि है। इस सफ़ेद कंटकारी को लक्ष्मणा भी कहते हैं। इस सफ़ेद कंटकारी की पंचांग को लेकर छाया में सुखा ले और 10 ग्राम पंचांग को 400 ml पानी में काढ़ा बनाए और 100 ml रह जाने पर मासिक धर्म के बाद जो स्त्री बांझ होती है, जिसके बच्चे नहीं होते हैं, वह पीना शुरू करे तो इस औषधि के प्रयोग से बांझ स्त्री को भी पुत्र प्राप्त होता है और गर्भाशय की शुद्धि भी करती है यह औषधि। इस औषधि की जड़ श्वास रोग, अस्थमा के लिए, पुरानी खांसी के लिए एक बहुत ही खास औषधि है। इस श्वेत कंटकारी की जड़ को लेकर छाया में सुखा ले। 1 से 2 ग्राम इस श्वेत कंटकारी की जड़ का चूर्ण लेकर गर्म पानी से या शहद से खाने से पुराना अस्थमा, पुरानी खांसी भी दूर हो जाती है। दोस्तों, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। एक बार ज़रूर देखें। ये सफ़ेद कंटकारी पर सफ़ेद फूल आते हैं और ये इस तरह की केसर लगती है। दोस्तों, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।